आप लोगों को बताना चाहूँगा कि टोटल सॉल्यूशन में आपको जरूरत की सभी सामान जो है, साउंड सिस्टम से लेकर डीजे सिस्टम से लेकर के आप कभी भी आकर के टोटल सॉल्यूशन में आप गायत्री मंदिर के बगल में ये दुकान है, जो कि बहुत ही अच्छे और उचित दर पे प्रोवाइड कराते हैं। और हम यही आप लोगों से बताना चाहेंगे कि जो हम साउंड सिस्टम लिए हैं उनका सेटिंग सिस्टम जो किया बहुत अच्छा लग रहा है। और आप लोग भी जब भी जरूरत पड़े टोटल सॉल्यूशन में आकर के संपर्क करें, अपने जरूरत की चीजें यहाँ से उपलब्ध करा सकते हैं। धन्यवाद।